अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि ट्रक डिस्पैचर क्या होता है। ट्रक डिस्पैचर वो शख्स या फ़र्द होता है जो कि ट्रकिंग कंपनीज़ या ट्रक ड्राइवर्स के लिए या कैरियर्स के लिए लोड तलाश करता है और उनके लिए रोज़गार के मौके को बेहतर बनाता है। अच्छा डिस्पैचर वो होता है जो कि ऐसे लोड तलाश करे जो कि कैरियर के वक्त और शेड्यूल के ऐन मुताबिक हों और इसके साथ साथ मुनासिब कीमत पर हों। इसके साथ साथ डिस्पैचर कैरियर्स की रोज़मर्रा की सरगर्मियों को मैनेज करता है, उनके पेपर वर्क को मैनेज करता है और उनकी लोड की इनवाइसेस यानी कि उनकी लोड की पेमेंट्स को मैनेज करता है।